ये बंदा इस दीवार पर ऐसी 3D पेंटिंग बना रहा है ना, जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। शुरुआत में आपको लग रहा होगा ये लड़का दीवार पर पेंटिंग ही तो बना रहा है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये लड़का लास्ट में कुछ ऐसा बना देता है ना, जिसे देखकर आपकी भी आंखें फटी की फटी रह जाएगी। लेकिन उससे पहले ये लड़का क्या बना रहा है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो कमेंट में जरूर से बताना, और इंडिया से हो तो वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब जरूर से कर देना। इंडिया वालों पर मुझे पूरा भरोसा है कि वो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तो ये लड़का एक सांप की पेंटिंग बनाता है, जो कि मुझे काफी रियलिस्टिक लग रही है। और आपको कैसा लगा ये 3D पेंटिंग कमेंट में जरूर से लिखना।